कृष्णचंद्र साहब एक किस्सा सुनाते हैं मंटो के बारे में कि उसके पास टाइपराइटर कैसे कैसे थे या कैसा था। मंटो के पास एक उर्दू का टाइपराइटर था और मंटो अपने सभी ड्रामे उसी पर लिखता था कि कागज़ और टाइपराइटर पर चढ़ाकर बैठ जाओ और टाइप करना शुरू कर दो। ये उसका फ़लसफ़ा था। मंटो का विचार था कि टाइपराइटर से बढ़कर विचारों को निकालने वाली मशीन और कोई नहीं है। शब्द गड़े गड़ाए मिल जाते हैं, मोतियों की चमक लिए हुए साफ सुथरे मशीन से निकलते आते हैं। कलम की तरह नहीं कि निब तो घिसी हुई है, रोशनाई कम है, कागज़ पतला है। एक अदीब के लिए टाइपराइटर उतना ही ज़रूरी है जितना पति के लिए पत्नी। और एक उपेंद्रनाथ अश्क और कृष्णचंद्र हैं कि कलम लिए घिस घिस जा रहे हैं, घिसे घिसे जा रहे हैं। अरे मियाँ, कभी महान साहित्य की सृष्टि 8 आने के पेन होल्डर से हो सकती है क्या? तुम ना निरे गधे हो। खैर, मैं तो चुप रहा, यानी कि कृष्णचंद्र कहते हैं कि मैं तो चुप रहा, मगर 2-3 दिन के बाद हम लोग क्या देखते हैं कि अश्क साहब अपनी बगल में एक नया उर्दू का टाइपराइटर दबाए चले आ रहे हैं और आपने मंटो की मेज़ के सामने अपना टाइपराइटर सजा दिया और खट खट करने लगे। अरे उर्दू के टाइपराइटर से क्या होता है, अंग्रेज़ी टाइपराइटर भी होना चाहिए। कृष्ण, तुमने मेरा अंग्रेज़ी का टाइपराइटर देखा है? दिल्ली भर में ऐसा टाइपराइटर कहीं नहीं होगा। एक दिन लाकर तुम्हें दिखाऊंगा। अश्क ने इस पर ना सिर्फ अंग्रेज़ी का बल्कि हिंदी का टाइपराइटर भी खरीद लिया। अक्सर जब वह आता तो चपरासी एक छोड़ 3-3 टाइपराइटर उठाए उसके पीछे दाखिल होता और अश्क मंटो के सामने से गुजर जाता, क्योंकि मंटो के पास सिर्फ 2 टाइपराइटर थे। आखिर मंटो ने गुस्से में आकर अपना अंग्रेज़ी का टाइपराइटर भी बेच दिया और फिर उर्दू टाइपराइटर को भी वह नहीं रखना चाहता था, मगर उसे काम में थोड़ी आसानी हो जाती थी, इसलिए उसने उसे कभी नहीं बेचा। उसने नहीं बेचा, मगर 3 टाइपराइटरों की मार वह कब तक सहता। आखिर उसने उर्दू का टाइपराइटर भी बेच दिया और कहने लगा, लाख कहो वह बात मशीन में आ ही नहीं सकती जो कलम में है। कागज़, कलम और दिमाग में जो रिश्ता है ना, वह टाइपराइटर से कायम नहीं हो सकता। कलम तो कलम है। एक तो कमबख्त खटाखट शोर किए जाता है मुसलसल, और कलम किस रवानी से चलता है। मालूम होता है रोशनाई सीधी दिमाग से निकलकर कागज़ की सतह पर बह रही है। हाय वह शेफर का कलम, कितना खूबसूरत, इतना नुकीला, स्ट्रीमलाइन सौंदर्य देखो जैसे बैंड्रा की क्रिश्चियन छोकरी। और अश्क ने जलकर कहा, तुम्हारा भी कोई दीन ईमान नहीं है। जब तक टाइपराइटर की तारीफ करते थे, आज अपने पास टाइपराइटर है तो कलम की तारीफ करने लगे। वाह, यह भी कोई बात है, हमारे 1000 रुपये खर्च हो गए। मंटो जोर से हंसने लगा। तो ऐसे ही बड़े सारे किस्से हैं जो मुझे उस दौर में लेके जाते हैं, क्योंकि मैं अक्सर डॉक्टर चंद्रशेखर साहब से पूछता हूँ कि कोई ऐसा बंदा जो मंटो से मिला हो, अश्क साहब से, कृष्णचंद्र से, या हमारी ये अमृता प्रीतम से, मेरे पीछे हैं, तो मुझे नहीं कोई मिला। इवन गोपीचंद नारंग साहब से भी मैंने पूछा तो उन्होंने भी मना कर दिया, क्योंकि ना एक्चुअली ये वो दिन थे पार्टीशन के जब मंटो यहाँ से जा रहे थे और बस उस दौर के ही कुछ लोग मुझे नहीं मिल पाए, क्योंकि मैं तो उनके बाद वाले लोगों से मिला हूँ और मंटो यहाँ थे, वहाँ जाने वाले यहाँ आए हैं, तो सारा डोर ना थोड़ी उलझी हुई है, तो इसीलिए शायद मुझे कोई ऐसा शख्स नहीं मिला। बट एक शख्स था जो मुझे मिला, लेकिन तब तक मैंने मंटो को मुकम्मल नहीं पढ़ा था। वो शख्स था नक्श लैलपुरी। मुंबई में मैं अक्सर उनसे मिलता था, लेकिन तब तक मैंने दस्तावेज़ नहीं पढ़ा था, तो इसलिए मैं उनसे कभी पूछ नहीं पाया। और जब मैंने मंटो को पढ़ा तब वो वाली पौध तितर बितर हो चुकी थी, वो लोग इधर से उधर हो चुके थे जो मंटो के साथ रहे होंगे। शुक्रिया।